नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे काली खांसी के बारे में। दोस्तों, काली खांसी में श्वसन तंत्र प्रभावित होता है तथा इसके निरंतर आने वाली तज खांसी, खांसी के साथ वमन आना इस रोग के लक्षण होते हैं तथा यह बेसिलस परट्यूसिस जीवाणु द्वारा रोग होता है। तो दोस्तों, उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, और अगर यह वीडियो आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।